आज हम लोग पाम आयरिस की लिखी हुई पोएम करेंगे एंड द नेम ऑफ द पोएम इज ओ आई विश आई हैड लुक्ड आफ्टर माई टीथ। खूबसूरत पोएम, कॉमिकल पोएम, बड़ी ही मजाकिया तरीके से इन अ वेरी कॉमिकल वे द पोएट इज डिस्क्राइबिंग हिज फॉलीज, हिज मिस्टेक्स, द वे ही नेग्लेक्टेड हिज teeth, the way he was never bothered about them, and finally now he is repenting. अब वो पछता रहा है, परेशान हो रहा है कि मैंने अपने दांतों की केयर क्यों नहीं करी, काश मैंने करी होती। ओ आई विश आई हैड लुक्ड आफ्टर मी टीथ, काश मैंने अपने दांतों का ख्याल किया होता। तो द लाइन, द पोएम स्टार्ट्स लाइक दिस। पोएट कहता है ओ आई विश आई लुक्ड आफ्टर मी टीथ, काश मैंने अपने दांतों का। द पोएट इज रिपेंटिंग, ही इज सेइंग कि ओ काश मैंने, ओ मींस व्हेन यू आर, ओ वर्ड इज शोइंग द सैडनेस, कि काश मैंने अपने दांतों का ख्याल रखा होता। एंड स्पॉटेड द डेंजर्स बीनीथ, काश मैंने दांतों के अंदर, बीनीथ पीछे, नीचे, उन डेंजर्स को स्पॉट किया होता टाइम रहते। काश मैंने परवाह करी होती, मैं अवेयर होता, अलर्ट होता। ऑल द टॉफीज आई च्यूड, कितनी टॉफियां खाई है मैंने। एंड द स्वीट स्टिकी फूड, स्वीट स्टिकी, एस एस एलिट्रेशन, स्वीट स्टिकी, एस एस एलिट्रेशन, वो जो मैंने इतनी स्वीट स्टिकी फूड खाया जो मेरे दांतों में चिपक गया और जिसकी वजह से आई एम सफरिंग नाउ, जिसकी वजह से मेरे दांत खराब हो गए। आई एम इन अ डिफिकल्ट सिचुएशन राइट नाउ। ओ आई विश आई हैड लुक्ड आफ्टर मी टीथ, काश मैंने अपने दांतों का ख्याल किया होता। आई विश आई हैड बीन दैट मच मोर विलिन, विलिन मीन्स यहां विलिंग, ठीक है, ऐसी फीलिंग को फिल इन किया गया। तो दिस इज कॉल्ड पोएटिक लाइसेंस, जब पोएट अपनी मर्जी से वर्ड का स्ट्रक्चर चेंज कर दे। विलिंग को उसने विलिन बना दिया, फिलिंग को उसने फिल इन बना दिया, जस्ट टू मैच द राइमिंग स्कीम। सो दैट इज कॉल्ड पोएटिक लाइसेंस। काश मेरे अंदर ज्यादा विल पावर होती, मैं विलिंग होता। काश मेरे अंदर डिटर्मिनेशन होती, एक मतलब एक मेरा डिसाइसिव नेचर होता। काश मैं अवॉइड कर पाता, तो शायद आज मेरे मुंह में दांत ज्यादा होते, फिलिंग ज्यादा ना होती। आज कंडीशन ये है दैट आई हैव मोर फिलिंग देन टीथ, मेरे मुंह में फिलिंग्स ज्यादा हैं। मेरे दांतों में जो मटेरियल भरा जाता है दैट इज कॉल्ड फिलिंग। मेरे दांतों में फिलिंग्स ज्यादा हैं, मेरे दांतों में, मेरे मुंह में दांत बहुत कम रह गए हैं, उनमें फिलिंग्स भरी हुई है, और ये सिर्फ मेरी लापरवाही की वजह से। इट इज ऑल बिकॉज ऑफ माई केयरलेसनेस। काश मैं ख्याल रखता। वुड आई हैव बीन मोर डिटरमिन्ड अबाउट सेविंग माई टीथ, काश मैं अपने दांतों के लिए ज्यादा केयरिंग होता। टू गिव अप गॉबस्टॉपर्स, गिव अप मीन्स टू लेट गो। मेरे सामने ये गॉबस्टॉपर्स इज अ काइंड ऑफ स्वीट, ठीक है। तो जब मेरे सामने वो गॉबस्टॉपर्स, वो जो मिठाइयां आती थी, तो मुझे उन्हें गिव अप करना चाहिए था, बट मेरे अंदर इतनी विल पावर ही नहीं थी कि मैं मिठाई को या मीठी चीजों को रेजिस्ट कर पाऊं। तो मुझे उन्हें रेजिस्ट करना चाहिए था, गॉबस्टॉपर्स को। मुझे अपने चॉपर्स के लिए रिस्पेक्ट दिखानी चाहिए थी। देयर आर चॉपर्स, देयर आर कैनाइन, देयर आर मोलर्स, देयर आर प्री मोलर्स। दांत के अलग अलग पार्ट होते हैं, अलग अलग वैरायटी ऑफ टीथ होते हैं। तो मुझे अपने चॉपर्स की इज्जत करनी चाहिए थी, मुझे अपने चॉपर्स की इज्जत करनी चाहिए थी। एंड टू बाय समथिंग एल्स विद मी शिलिंग, मेरी जो शिलिंग थी, मेरे जो कॉइन मुझे दिए जाते थे, जो पैसे मुझे दिए जाते थे, उस पैसे से मुझे कुछ और खरीदना चाहिए था, और मैंने हर बार वो चीजें खरीदी जिससे मेरे दांतों को नुकसान पहुंचा। मुझे उस पैसे से कुछ और खरीदना चाहिए था, बट एवरी टाइम आई परचेज्ड दोज थिंग्स, स्वीट थिंग्स, स्टिकी थिंग्स, टॉफीज, कैंडीज, एंड दे क्रिएटेड अ लॉट ऑफ हार्म टू माई टीथ। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। When I think of the lollies I licked, आज भी जब मैं सोचता हूं कितनी लॉलीज मैंने लिक करी है। लॉलीज आई लिक्ड, LL alliteration. So when I think about those lollies, I feel really ashamed of myself.
that why the hell didn't I take care about my teeth? Why was I not bothered about my teeth? Why was I so ignorant? Why was I so careless? And the licorice all sorts I picked. तो licorice means एक प्लांट की जड़ होती है, licorice नाम के प्लांट की जड़ से एक मिठाई बनती है, मैंने वो भी खाई. शरबत dabs, small pieces of candies, big and small, every time, big and little, oxymoron. Big and little, two contrasting words put together, oxymoron. काश मैंने वो शरबत डैब्स ना लिए होते, काश मैंने हार्ड ब्रिटल पीनट्स को च्यू ना किया होता. आज जब मैं उनके बारे में सोचता हूं, when I think about all those things which I ate and did not bother about my teeth, I did not care about my teeth, believe me, my conscience get horribly pricked. मेरी आत्मा मुझे अंदर तक नोचती है कि मैंने ऐसा क्यों किया. As a result, my teeth got really, they got cavities, they had to go for some filling, ठीक है, रूट कनालिंग, अब ये सब होएगा और बड़ा मूड खराब हो रहा है मेरा. My mother, she told me no end means मम्मी के कहने का कोई एंड नहीं था. My mother told me no end means कई बार मेरी माँ ने मुझसे ये बात कही. Many times she told me, instructed me. मेरी माँ ने मुझे कई बार एक बात कही, ये बात बहुत गहरी है, कि इफ यू हैव गॉट अ टूथ यू हैव गॉट अ फ्रेंड. कि अगर आपके पास अच्छे दांत हैं तो वो उससे बढ़िया बेस्ट फ्रेंड आपके कोई नहीं हो सकते. इफ यू हैव टूथ देन यू हैव अ गुड एंड हेल्दी ओरल हेल्थ, एंड व्हेन यू हैव अ गुड ओरल हेल्थ यू कैन हैव बेटर लाइफ. आपकी जिंदगी अच्छी है, आपके दांत अच्छे हैं तो आप जिंदगी में अच्छा खा सकते हो, अच्छा रह सकते हो, अच्छा रहेगा सब कुछ. तो मेरी माँ कहती थी, माय मदर यूज्ड टू टेल मी, इफ यू हैव गुड टूथ यू हैव गॉट अ फ्रेंड. अगर आपके दांत अच्छे हैं तो आपके पास एक अच्छा दोस्त है. आई वॉज यंग देन, लेकिन मैं यंग था. आई वॉज केयरलेस. कौन सुने माँ की बात. When we are kid, when we are young, we are careless. We don't bother about the things which basically our parents try to tell us. When they school us, when they put some restrictions on us, we feel like revolting against them. This is really not done. हमें माँ बाप की बात सुननी चाहिए. उसे अफसोस हो रहा है कि क्यों नहीं सुनी मैंने अपनी माँ की बात, जब मेरी माँ कहती थी कि अच्छे दांत मीन्स अच्छे दोस्त. I was young then and careless. मैंने कभी ध्यान नहीं दिया दैट माई टूथब्रश वॉज हेयरलेस. ऐसे टूथब्रश से ब्रश करता था जिस पर हेयर ही नहीं थे. इट वॉज नॉट गुड फॉर एफिशिएंट क्लीनिंग. माई टूथब्रश वॉज नॉट एट ऑल गुड इनफ फॉर एफिशिएंट क्लीनिंग एंड आई वॉज नेवर बॉदर्ड अबाउट दैट. आई हैड नेवर हैड मच टाइम टू स्पेंड. इन चीजों की तरफ ध्यान लगाने का तो टाइम ही नहीं था मेरे पास. दांतों का ख्याल रखने का तो मेरे पास वक्त ही नहीं था, टाइम ही नहीं था. Oh, I showed them toothpaste all right. हाँ, मैं टूथपेस्ट दिखाता था. मीन्स कई बार I flashed it about late at night. कई बार मैं रात को सोचता हूँ अपने दांतों के बारे में कि मैं मैं टूथपेस्ट करता था, मैं पेस्ट करता था, मैं ब्रशिंग करता था दांतों की. बट अप एंड डाउन ब्रशिंग एंड पोकिंग एंड फसिंग, वेल इट डिडंट सीम वर्थ द टाइम. तो कह रहे कि कोई फायदा नहीं हुआ दांतों को ऊपर नीचे ब्रश करने का, ठीक है, पोक करने का, ये सब फर्शिंग, ये सब करने का. मुझे लगता नहीं कि इन सब से कोई फायदा हुआ, क्योंकि मैंने इनको कभी ढंग से किया ही नहीं. मैंने कभी ध्यान से इनको जिस तरीके से सिस्टमेटिकली करना चाहिए, द वे आई शुड हैव क्लीन्ड माई टीथ, आई नेवर डिड दैट. तो कोई फायदा नहीं हुआ वो ब्रशिंग का और इन सब चीजों का. इफ आई हैड नोन, काश मुझे पता होता इस बात का कि भाई ये मैं गड़बड़ कर रहा हूं. I was paving the way to cavities. काश मुझे पता होता that I was opening up the ways. Paving the ways means opening up the ways. काश मुझे पता होता that I was opening up the ways for the cavities. ये जो मैं हरकतें कर रहा हूं, the things which I am doing, the way I am not taking care of my teeth, इससे क्या होगा? इससे मैं अपने ही दांतों में कैविटीज के लिए रास्ते खोल रहा हूं. I am opening up the ways for the caps. मेरे दांतों पर टूथ कैप लगेंगे, डिकेज होएगा मेरे दांतों का. काश मुझे पता होता.
तो मैं शायद ध्यान देता। टू द मर्डर ऑफ फीलिंग्स, इंजेक्शन एंड ड्रिलिंग्स, अब क्या हो रहा है? आई हैव टू फील द पेन ऑफ फिलिंग, मेरे दांतों में इंजेक्शंस लग रहे हैं, ड्रिलिंग हो रही है। आई वुड हैव थ्रोन ऑल मी शरबत अवे, काश मुझे पता होता कि मुझे ये दर्द झेलना पड़ेगा। आई विल हैव टू गो फॉर ड्रिलिंग। Would I have known all these things? Believe me, I would have thrown all my शरबत away. मैं सारे शरबत, सारी कैंडीज, लिक्राइसेस सब फेंक चुका होता, सब कहीं दूर फेंक देता। बट कोई फायदा नहीं, बिकॉज मैंने ध्यान नहीं दिया। So I lie in the old dentist chair. अब मैं इस ओल्ड बूढ़े डेंटिस्ट की चेयर पर बैठा हुआ हूं। And I gaze up his nose in despair. मैं ऐसे मुंह करके बैठा हुआ हूं और वो मेरे मुंह पर, मेरे बिल्कुल अपना फेस मेरे चेहरे के क्लोज लाकर मेरे दांतों को देख रहा है। मुझे उसके I'm looking into his nose. मैं उसकी नाक को घूर रहा हूं। Despair, in helplessness. I have no other way now, no choice now. And his drill, it do whine, उसकी drill, that whining sound, that vibrating sound वो कर रही है। In these molars of mine, उसके ड्रिल मेरे मोलर्स और मेरे प्री मोलर्स में छेद कर रहे हैं, क्लीनिंग कर रहे हैं। कह रहा है टू एमलगम, सिल्वर के साथ किसी दूसरे मेटल के अलॉय को एमलगम कहते हैं। कह रहे इसमें दो जगह पर, दांतों में दो जगह पर एमलगम लगेगा। ही विल से फॉर इन देयर, अभी तुम्हारे दांतों में दो जगह कैविटी है, वहां फिलिंग करनी पड़ेगी, दो जगह आपको एमलगम और भरना पड़ेगा। ये मुझे नया अपने बारे में पता चला कि मेरे दांतों में भी दो कैविटीज और है। ड्रिलिंग करी है उसने, वहां वो फिलिंग करेगा एमलगम की। Oh, how I laughed at my mother's false teeth. जब मेरी माँ रात को अपने नकली दांत निकाल कर रखा करती थी वाटर में, या मेरे माँ का कोई नकली दांत लगा हुआ होगा, मैं उनको देखकर हंसता था, मजाक उड़ाता था। As they foamed in the waters beneath. हाँ, वही रात को आप अपने डेंचर्स जो होते हैं वो उतार कर जो है पानी में डाल देते हैं। तो काश मैंने ध्यान रखा होता, लेकिन नहीं, मैं तो अपनी माँ के नकली दांतों पे हंसता जब मैं उन्हें पानी में रखे हुए देखता था। बट नाउ कम्स द रेकनिंग, अब मुझे वो याद आ रहा है। रेकनिंग करना, याद करना, इट्स मी दे आर बैकनिंग, मुझे याद आ रहा है बैकनिंग, BACKONING, रेकनिंग में से जी हटा दिया, बैकनिंग में से जी हटा दिया, दोनों में पोइटिक लाइसेंस इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, आज अब मुझे याद आ रहा है कि वो दांत देखकर जिनका मैं मजाक उड़ा रहा था वो मुझे बुला रहे हैं। दे आर कॉलिंग मी, ऐसे ऐसे करके, बेकॉनिंग करना, बैकनिंग करना, इशारा करके बुलाना। वो दांत मुझे बुला रहे हैं कि अब मेरा भी टाइम आ रहा है, दैट आई विल हैव टू लिव विद फॉल्स टीथ, मुझे भी नकली दांतों के सारे जिंदगी बितानी पड़ेगी। Oh, I wish I had looked after me teeth. काश मैंने अपने दांतों का ख्याल रखा होता तो शायद मुझे आज इतनी डिफिकल्टीज फेस न करनी पड़ती। मुझे आज इस डेंटिस्ट की चेयर पर बैठकर उसकी नाक के अंदर झांकना ना पड़ता, मुझे ये ड्रिलिंग की वाइनिंग को फील ना करना पड़ता, मुझे ये दर्द झेलना ना पड़ता। काश मैंने उन मीठी चीज़ों को अवॉइड किया होता, लिक्रोइसिस को अवॉइड किया होता, शरबत डैब्स को अवॉइड किया होता, ब्रिटल पीनट्स को अवॉइड किया होता, तो आज मुझे ये इंजेक्शंस और ड्रिलिंग्स और इन सब चीज़ों का ख्याल, मतलब पेन फेस ना करना पड़ता। काश मैंने टाइम पे अच्छे से ब्रशिंग करी होती, विद इन टाइम पीरियड अपने ब्रश को चेंज किया होता, काश मैंने ब्रशिंग ढंग से करी होती और अपनी ईटिंग हैबिट्स पर कंट्रोल किया होता, तो शायद मुझे आज इतनी डिफिकल्टीज फेस नहीं करनी पड़ती। सो दिस इज द पोएम ओ आई विश आई हैड लुक्ड आफ्टर मी टीथ, रिटन बाय पाम आयरिस। आई होप आपको ये पोएम अच्छे से क्लियर हो गई है, क्योंकि मैंने इसको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन किया है आपके